نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون یہ آیت نمبر 62 ہے 62 اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا ذکر فرمایا تھا ان کے نافرمانیوں کا ان پر کیا کیا انعامات ہوئے ان تمام چیزوں کا اللہ نے ذکر فرمایا تھا یہ بات سمجھ لینا چاہیے کہ قرآن کا اصل مقصد ہدایت ہے رہبری کرنا ہے تو اس لیے اگرچہ بنی اسرائیل کا تذکرہ چل رہا ہے لیکن درمیان میں ہدایت کا پیغام کہیں نہ کہیں دیتا چلتا ہے چنانچہ یہ آیت نمبر 62 میں اللہ تبارک تعالی بڑی اہم بات ارشاد فرما رہے ہیں کہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اسی طرح جو یہودی ہے جو نصرانی ہے جو صابئین ہیں چار بڑے بڑے مذاہب کا ذکر کیا کہ چاہے کوئی بھی ہو ان سب کے لیے دو باتیں شرط ہیں کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ وہ اللہ کی ذات پر ایمان لے آئے اور آخرت پر ایمان لائے پہلی بات اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ نیک اعمال کریں چاہے کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو یہ دو چیزیں اگر وہ کر لے تو فلہم اجرہم عند ربہم تو اللہ کے نزدیک ان کے لیے اجر ہے اور ان کے اوپر قیامت میں نہ خوف کسی طرح کا طاری ہوگا اور نہ ہی یہ غمگین ہوں گے کسی طرح کا غم اور ٹینشن بھی ان کے اوپر نہیں ہوگا گویا کہ آخرت کی اگر نجات چاہتے ہیں تو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لانا اور اچھے کام نیک کام کرنا یہ ضروری ہے اب یہاں پر ایک سمجھنے والی بات یہ ہے کہ قرآن نے سب سے پہلے کہا ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے تو ایمان لانے والوں سے مراد مسلمان ہیں بات سمجھ میں آتی ہے دوسرے نمبر پر قرآن نے کہا والذین ہادوا وہ لوگ جنہوں نے یہودیت اختیار کی یعنی یہودی مراد ہے تیسرے نمبر پر کہا نصارہ نصارہ سے عیسائیت مراد ہے جنہوں نے عیسائی مذہب اختیار کیا ہے اس کے بعد چوتھے نمبر پر قرآن نے کہا والصابئین کہ صابئین لوگ اب صابئین کون ہیں صابئین کا لفظی معنی آتے ہیں کہ اصل دین کو چھوڑ دینا جو اپنے اصل دین کو چھوڑ دے بد دین ہو جائے اس کو صابئین کہتے ہیں تو کیا ایسا کوئی مذہب ہے جو صابئین یعنی اپنے اصل دین کو چھوڑنے والا مذہب کیا کوئی ہے تو اس میں علماء کی مختلف رائے ہے کہ صابئین سے کون مراد ہے بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ صابئین سے مراد وہ قوم ہے جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھی اور اسی طرح یہ عراق میں رہتی تھی اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام اصل عراق سے بابل سے ہے بیبیلون جسے کہا جاتا ہے جو قدیم شہر ہے دنیا کا تو یا تو وہ قوم وہاں سے ہے اسی طرح اس قوم کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ ستاروں پر بہت زیادہ بھروسہ اور اعتماد رکھتی ہے یعنی ستارہ پرستی کرتی ہے اسی طرح اس قوم کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ یہ دن میں کئی مرتبہ غسل کرتی ہے نہاتی ہے اس قوم کے بارے میں اور بھی مختلف اس طرح کی علامتیں اور نشانیاں بتائی گئی ہیں صابئین کی تو کیا اب بھی یہ قوم دنیا میں پائی جاتی ہے یا نہیں تو بعض علماء کی رائے تو یہ ہے کہاں عراق میں ایک خاندان کہو یا ایک چھوٹی سی قوم رہتی ہے جو صابئین کہلاتی ہے لیکن دوسرے بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ نہیں یہ صابئین سے مراد صرف عراق کی وہ مخصوص قوم نہیں ہے بلکہ دنیا کا اس وقت کا تیسرا سب سے بڑا مذہب جو اپنے آپ کو سناتنی کہتے ہیں یا ہندو کہتے ہیں وہ لوگ مراد ہیں اب سوال یہ ہے کہ بعض علماء کی رائے تو یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہیں تو تاریخ جاننے والے جانتے ہیں کہ ہندوستان میں جو آرین آئے تھے وہ عراق کی طرف سے ہی آئے تھے اسی طرح ستاروں پر یقین رکھنا یہ تو پایا جاتا ہے اور اسی طرح دن میں کئی کئی مرتبہ نہانا یا اشنان کرنا یہ بھی جو ہے اس قوم کے یہاں پر پایا جاتا ہے تو اسی وجہ سے بعض بڑے علماء جیسے مولانا عبید اللہ سندھی
और अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह, इनकी राय यह है कि साबिईन से मुराद हिंदू कौम है या सनातनी कौम इससे मुराद है। बहरहाल इस पूरी आयत का मंशा यह है कि चाहे आदमी जिस कौम से हो, उसको अगर दावत देनी है तो इस तरीके की दावत देना चाहिए कि वो अल्लाह को माने, इसलिए कि ये चारों मजहब वाले अल्लाह को ज़रूर मानते हैं। चुनांचे अब वेदों को उठाकर देखेंगे तो वहाँ पर भी अल्लाह का और अल्लाह के एक होने का तसव्वुर मिलता है। इसी तरह आखिरत का तसव्वुर भी उनके यहाँ पर वेदों में मिलता है, अगरचे आम लोग इस चीज़ का यकीन नहीं रखते लेकिन वेदों में इस चीज़ का तसव्वुर मिलता है। तो लिहाजा उनको जो दावत देनी है वो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान लाने की और दूसरा नेक आमाल करने की। बहरहाल तो ये दरमियान में दावत का पहलू आ गया था। अब उसके बाद आगे दोबारा बनी इसराइल का तस्किरा चलता है। आयत नंबर 63 और 64 में अल्लाह तबारक ताला बनी इसराइल ही को दोबारा मुखातब करते हुए कहते हैं, याद करो उस वक्त को जबकि हमने तुमसे वादा लिया था अपने अहकामात पर अमल करने का और तुम्हारे ऊपर कोहे तूर को रख दिया था। हुआ ये था कि मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर गए, वहाँ से तौरात लेकर आए जिसका कल भी तस्किरा आया था। तो अब जो है इस कौम ने ये कहा, अब इससे आप उनका मिजाज समझ सकते हैं, इसी वजह से अल्लाह ने उनके ऊपर वैसी ही सख्ती की। उन्होंने कहा कि तौरात पर अमल करने के लिए अल्लाह ने तो हमको नहीं कहा है, आप तौरात लेकर आए हैं लेकिन अल्लाह ने तो हमको नहीं कहा है। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम फिर परेशान कि अल्लाह क्या करे। तो अल्लाह तबारक ताला ने ये किया कि कोहे तूर पूरा पहाड़ उठाकर इस कौम के सरों के ऊपर ऐसा रख दिया और बोला कि बताओ कि इस तौरात पर अमल करोगे नहीं करोगे। तो अब आदमी मरता क्या नहीं करता, कहा कि ठीक है हम करेंगे। तो अब पहाड़ दोबारा अपनी जगह पर चला गया और अल्लाह की कुदरत से ये कोई बात बईद नहीं है। तो उसकी तरफ इशारा है कि तुमको इतनी सख्ती के साथ वादा लिया गया अमल करने का तौरात पर, लेकिन हुआ क्या, उसके बाद तुम दोबारा इस वादे से भी मुखर गए, पीछे हट गए। फिर उसके बाद आयत नंबर 65 और 66 में अल्लाह तबारक ताला एक और वाकये की तरफ इशारा करते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो बनी इसराइल थे इन पर अल्लाह तबारक ताला ने हुक्म दिया था कि सनीचर के दिन, हफ्ते के दिन वो कोई तिजारत नहीं करेंगे, किसी तरह का कारोबार नहीं करेंगे, वो उनके लिए इबादत का दिन था। चुनांचे ये बात मिलती है आज भी कि यहूदियों के यहाँ पर सनीचर का दिन ये इबादत का और हफ्ते के त्यौहार का दिन होता है, जैसे हमारे यहाँ जुमा का दिन होता है और ईसाइयों के यहाँ पर इतवार का दिन होता है। तो सनीचर के दिन अल्लाह तबारक ताला ने इनको मना किया था, किसी तरह की तिजारत नहीं करेंगे। और ये वो लोग थे जो मछलियाँ पकड़ा करते थे, समंदर के किनारे पर रहते थे, जैसे कि हमारा समंदर के किनारे का मकाम है। तो लेकिन हुआ यह कि इन लोगों ने कुछ दिन तो इस पर अमल किया कि सनीचर के दिन कोई मछली पकड़ने नहीं जाता था, लेकिन फिर बाद में ये हुआ कि इन्होंने सनीचर के दिन भी मछली का शिकार करना शुरू किया। तो उसकी वजह से अल्लाह तबारक ताला ने इनको बंदर बना दिया, यानी ये इंसान थे, रात में सोते वक्त सुबह में जब उठे तो जो जो नाफरमानी करते थे वो बंदर बनकर उठे थे। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इनको निशान इबरत बनाया और इनको नसीहत बनाया बाद के लोगों के लिए। चुनांचे किताबों में मिलता है अगले 3 दिनों तक ये लोग जिंदा रहे, उसके बाद ये सब के सब वहीं पर फौत हो गए, मर गए। तो ये बनी इसराइल का इस वाकये की तरफ जिक्र किया है। फिर उसके बाद आगे आयत नंबर 67 से लेकर तकरीबन आयत नंबर 71 तक अल्लाह तबारक ताला ने एक वाकये का जिक्र किया है, बड़ा दिलचस्प वाकया है और वो वाकया है बकरा का, गाय का वाकया है। और इसी वजह से इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा है कि इसमें गाय का जिक्र मौजूद है। क्या वाकया पेश आया था, वाकया ये था कि बनी इसराइल में एक शख्स ने किसी को कत्ल कर दिया और कत्ल करने का मकसद था उसका माल हासिल कर लेना और जो भी उसका मकसद होगा। अब जब जो है कत्ल हो गया तो इन लोगों ने शोर ये मचाया कि भाई हमें कातिल को पकड़ना है, हालांकि इनको पता था कि कातिल असल कौन है, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को बज़ाहिर परेशान करने के लिए उनके पास आए और कहने लगे कि तुम अल्लाह ताला से सारी बातें करते हो तो हमारा एक आदमी कत्ल हो गया है, इसका कातिल कौन है तुम मालूम करो अल्लाह ताला से। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इनसे कहा
कि ठीक है तुम एक गाय ज़बह करो। तो उन्होंने कहा कि मूसा कैसा मजाक कर रहे हो, हम तुमसे कातिल का नाम पूछ रहे हैं और तुम कह रहे हैं कि गाय ज़बह करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं कोई जाहिल या नावाकिफ आदमी नहीं हूँ, अल्लाह ने जो इस बात का हुक्म दिया है वो बात मैं तुम्हें बता रहा हूँ। तो अब इन लोगों ने कहा कि अच्छा ठीक है ए मूसा अलैहिस्सलाम, अगर जो है अल्लाह ने हमको हुक्म दिया है गाय ज़बह करने का, तो हमें बताओ कि वो गाय कैसी होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए वो गाय बताओ। तो देखो हालांकि हुक्म था कोई भी गाय मिल जाए उसको ज़बह कर लो, आगे उसका वाकया आ रहा है। तो उन्होंने सवाल करना शुरू किया, बेजा सवालात करना, अल्लाह के अहकामात में सवालात करना। एक है सवाल करना इल्म हासिल करने के लिए, ये तो बहुत अच्छी चीज़ें होना चाहिए, और एक है अल्लाह के अहकामात में बेजा सवालात करना। तो उन्होंने कहा कि ये बताओ कि गाय कैसी होनी चाहिए। तो अल्लाह ने भी फिर कहा कि ठीक है ऐसी गाय होनी चाहिए ना जो बिल्कुल बूढ़ी हो ना बिल्कुल जवान हो, दरमियान की हो, और इस तरह की गाय तलाश करो। तो फिर उन्होंने सवाल किया कि ठीक है ऐसी गाय तो तलाश करेंगे, लेकिन उसका कलर क्या होना चाहिए, उसका रंग क्या होना चाहिए। हालांकि अल्लाह ने कुछ कहा नहीं था कौन से रंग की हो, लेकिन उन्होंने कहा नहीं इसका रंग बताओ हमें क्या होना चाहिए। तो फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि ठीक है ऐसे जर्द रंग की, पीले रंग की हो, जो दिखने में भी खुशनुमा और बहुत खूबसूरत मालूम होती हो, ऐसी गाय लेकर आओ। फिर ये कहने लगे कि बात अभी तक समझ में नहीं आई, और अच्छी तरह वजाहत से बताओ हमको कि कैसी गाय होनी चाहिए, फिर हम अल्लाह के नाम पर उसको ज़बह करेंगे। तो फिर अल्लाह तबारक ताला ने और कैद लगाई और कहा कि ऐसी गाय हो कि जिसके जिस्म पर कोई दाग और निशान ना हो, और इसी तरह उसको खेत में या पानी देने के लिए इस्तेमाल ना किया गया हो। इसलिए कि जब जानवर को खेत में हल जोतने में वगैरह इस्तेमाल किया जाए तो गर्दन पर निशान पड़ जाता है। तो कहा कि बेदाग होनी चाहिए, उसके ऊपर कोई इसी तरह का कोई ऐब कोई निशान नहीं होना चाहिए। तो अब इनको भी अंदाजा हो गया कि बार बार सवाल करने से ज्यादा मुश्किल हो रहा है। तो कहने लगे आल आन जिता बिल हक, हाँ अब बात समझ में आ गई है। अब गाय तलाश करना शुरू की तो पूरी बस्ती में या पूरे इलाके में एक ही गाय ऐसी मिली, और वो गाय भी इनको खरीदनी पड़ी उस गाय के वजन के बराबर सोना देकर। हालांकि पहले अल्लाह ने कहा था कोई भी गाय ज़बह कर लो। तो बहरहाल तो हुआ ये कि इन्होंने अब ये ज़बह कर दी। अब असल बात तो ये थी कातिल मालूम करना है। तो फिर आगे आयत नंबर 72 और 73 में, बल्कि 74 तक अल्लाह तबारक ताला ने इसी वाक़े के दूसरे पहलू को जिक्र किया है कि जब गाय को ज़बह कर दिया तो फिर अल्लाह तबारक ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इस गाय के जिस्म का एक हिस्सा काट कर उस मकतूल को जिसका कत्ल हुआ है उसके जिस्म को लगा दो। तो जैसे ही लगा दिया तो वो शख्स जिंदा हुआ, उसने अपने कातिल का नाम बताया और फिर दोबारा वो मर गया, और जाहिर है कि कातिल कौन है वो पकड़ा गया था। तो ये गाय का किस्सा यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला ने जिक्र किया है। तो देखिए कि जैसे मैं इससे पहले भी इस बात की तरफ इशारा किया कि गाय हमारे बिरादरान वतन के यहाँ पर बड़ी मुकद्दस समझी जाती है, तो इस वाक़े से भी इशारा मिलता है कि चूंकि गाय ने कातिल का पता बता दिया था तो गोया कि एक चमत्कार हो गया था गाय के जरिए से, तो मुमकिन है इस वाक़े के बाद से उन्होंने गाय को मुकद्दस समझना शुरू कर दिया हो और फिर उसकी पूजा करनी शुरू कर दी हो। तो उसकी तरफ इस वाक़े से इशारा जरूर मिलता है। तो बहरहाल अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि तुम तो ये काम करने पर तैयार नहीं थे, इसीलिए बार बार सवालात कर रहे थे, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने तुमसे ये काम करवाया। एक तो कातिल का पता मालूम हो गया, और दूसरा ये कि अल्लाह ताला बताना चाहते हैं कि अल्लाह ऐसे ही मुर्दा को जिंदा करने पर कादिर है। हालांकि अल्लाह मुर्दा को जिंदा करने के लिए गाय के मोहताज नहीं है, लेकिन ये कि इनको सबक सिखाना मकसूद था। लेकिन हुआ क्या, बाद में चलकर अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि इतना होने के बावजूद भी, यानी इतनी वाज़ह निशानियां सामने होने के बावजूद भी फिर तुम पलट गए, और फिर फरमाया कि तुम्हारे दिल तो ऐसे हैं जैसे कि पत्थर होता है, बल्कि पत्थर से ज्यादा सख्त तुम्हारे दिल हो गए। इसलिए कि पत्थर के अंदर भी किसी हद तक नरमी आ जाती है। कैसे कि कभी कभी पत्थरों से चश्मा पानी का जारी हो जाता है, कभी ऐसा होता है कि पूरा चश्मा जारी नहीं होता लेकिन पत्थरों से पानी रिसता है और पानी निकलता है। कभी कभी पत्थर ऐसा होता है कि जो अल्लाह के डर से और खौफ से लुढ़क जाता है,
तो ये पत्थरों की तीन किस्में बताई, लेकिन फरमाया कि तुम्हारे दिल तो इन पत्थरों से ज्यादा सख्त मालूम होते हैं। कितनी वाजह निशानियां सुनने के बावजूद भी तुम अल्लाह तबारक ताला के अहकामात का इनकार करते हो। आगे फिर अल्लाह तबारक ताला और इन्हीं के वाकयात को जिक्र करते हैं कि देखो कि मुसलमानों की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना तो ये थी कि मदीना मुनव्वरा के यहूद मुसलमान हो जाए, ईमान ले आए। तो अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं इनमें के जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके कारनामे ये है कि वो अल्लाह का कलाम सुनते हैं और उसके अंदर तहरीफ करते हैं। तहरीफ का मतलब है उसको बदल देते हैं, यानी जो उसका माना और मतलब है उसको चेंज कर देते हैं। चुनांचे आज भी जो तौरात हमारे पास या बाइबल जो मौजूद है दुनिया में, हमारा ईमान है कि तौरात अल्लाह की किताब है, लेकिन जो आज जो मौजूदा तौरात है वो अल्लाह की किताब है ये यकीनी तौर पर नहीं कहा जा सकता, इसलिए कि उसके अंदर तहरीफ हो गई है, रद्दो बदल हो गया है। कहा कि ये तो वो लोग हैं कि जिन्होंने अल्लाह के कलाम में तब्दीलियां कर दी हैं। और इसी तरह इनके बारे में बताया कि ये लोग तो ऐसे हैं कि इनमें से जो नावाकिफ है, कम पढ़े लिखे लोग हैं, वो लोग तो कुछ भी अपनी किताब को जानते ही नहीं है। यानी जैसे हमारे यहाँ भी मुसलमानों में बहुत सारे लोग हैं जो कुरान क्या कहता है जानते ही नहीं है। तो फरमाया कि उनके अंदर भी जो नावाकिफ लोग हैं वो तो किताब को जानते ही नहीं है, सिर्फ जो है उम्मीद लगाए हुए है कि अल्लाह हमें माफ कर देगा। तो जाहिर है कि सिर्फ उम्मीद पर माफी नहीं होगी, अमल करने पर माफी होती है। तो उसकी तरफ इशारा है और कहा कि इनके जो उलमा हैं, उलमा मतलब जो इनके जानने वाले पढ़े लिखे लोग हैं, ये लोग तो अल्लाह की किताब यानी आयात को बेचते हैं, यानी मालदारों से पैसा लेकर उनके मंशा के मुताबिक इसका तर्जमा करते हैं, या जो है पैसा लेकर उसके मंशा के मुताबिक उनके अहकामात बताते हैं। तो इसी वजह से आज भी अगर आप तौरात उठाकर देखेंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हराम हैं, जैसे शराब हराम है, दीगर चीज़ें हराम है, लेकिन पूरी ईसाई दुनिया में कोई इसको हराम नहीं समझता है। क्यों? इसलिए कि उनके उलमा ने या उनके जो किताब के जानने वाले थे उन्होंने इसके अहकामात में तब्दीली कर दी। अच्छा, फिर जब उनसे कहा जाता है कि तुम भाई इतना खतरनाक काम कर रहे हो कि तुम्हें डर नहीं कि तुम जहन्नम में चले जाओगे, तो उनके उलमा ये कहते थे कि अगर हम जहन्नम में गए भी तो सिर्फ 3 दिन के लिए जाएंगे, उसके बाद हम निकल जाएंगे। अब किस बुनियाद पर कहते थे? अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि क्या तुमने अल्लाह से कोई एग्रीमेंट कर रखा है जो ऐसी बातें कहते हो? तो इस तरह की सारी चीजें इनकी तरफ से थी। तो इसी वजह से अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया कि देखो हमारा जाब्ता तो सबके लिए एक है, जो गुनाह करेगा और उसके आमाल भर जाएंगे या गुनाहों से उसका पलड़ा भर जाएगा, अल्लाह तबारक ताला उसको जहन्नम में डालेंगे, और जो ईमान लाएंगे नेक आमाल करेंगे वो जन्नत वालों में से होंगे और ये जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगे। तो आयत नंबर 82 तक अल्लाह तबारक ताला ने इस मजमून को बयान फरमाया है। अल्लाह ताला हमें सही मानों में हमें अपनी किताब को समझने की यानी कुरान करीम को समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता